अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम अल-शफा होम्योपैथिक यूट्यूब सेंटर की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का चैप्टर नंबर है 55। खांसी के बारे में आज डिस्कस होगी। खांसी, चूँकि खांसी का मौसम है, ठंड है, गर्म सर्द होते हैं, ठंड लगती है, बुखार होता है तो खांसी हो जाती है। इसलिए अब आज हम दोनों किस्म की खांसी हैं, खुश्क खांसी और बलगमी खांसी, तर खांसी ये इसको कहते हैं। ये बजाते खुद कोई बीमारी नहीं है, बल्कि दीगर मर्ज़ की ये अलामत होती है। मसलन नज़ला, ज़ुकाम, नमूनिया, बुखार, प्लोरोसी, इसके बाद ये खांसी शुरू होती है। तो पहले हम डिस्कस करते हैं सर्द खुश्क हवा लगने से खुश्क खांसी जब होती है, उसमें बुखार होता है, प्यास होती है, बेचैनी होती है, तो उस वक़्त मरीज़ तंदुरुस्त सेहतमंद होता है। तो उस वक़्त फिर एकोनाइट 30 जो है ना, वो बहुत काम करती है। इसके बाद बेलाडोना 30 में खांसी भी खुश्क है। खांसी के साथ एकोनाइट की सी बेचैनी नहीं होती, लेकिन ये दवा मोटे ताज़े बच्चों और हट्टे कट्टे अशखास के लिए है। धड़कनदार सिर दर्द होता है, खांसते वक्त चेहरा सुर्ख हो जाता है और खून का दबाव सिर की तरफ होता है। फिर बेलाडोना ही इसकी दवाई है। इसके बाद फास्फोरस एक ज़बरदस्त दवाई है खुश्क खांसी की, जो बोलने से ज़्यादा होती है। सर्द हवा से खांसी ज़्यादा होती है और ये बाएं तरफ इसका ज़्यादा असर होता है, छाती के ऊपर। अगर बाज़ दफ़ा खांसी के साथ खून भी आता है तो गुफ्तगू से बहरहाल इसकी अलामतें ज़्यादा होती हैं। तो इसकी फिर ये है फास्फोरस, इसकी दवाई है। आगे है एक दवाई रियोमैक्स। ये खुश्क खांसी सर्द हवा लगने से बढ़ती है। मरीज़ मुंह और सर पर कपड़े लपेट के रखता है, फिर उसको सुकून मिलता है ताकि हवा गर्म रहे। तो ऐसी हालत हो मरीज़ की तो रियोमैक्स इसकी दवाई है। फिर एक बड़ी दवाई है ब्रायोनिया। ये खुश्क खांसी, रात को ज़्यादा खांसने से छाती में और सिर में दर्द होता है। मरीज़ हाथों से छाती को थामता है, कब्ज़ और प्यास भी होती है। तो ऐसी हालत में ब्रायोनिया देते हैं। स्पोंजिया में खुश्क खांसी होती है, लेकिन सांस जो है ना, वो खिंच के आता है। जिस तरह आरी चलती है दरख्त काटते वक्त, वो आवाज़ होती है। जब ऐसी सूरत हो, जब सांस रुके, ऐसी आवाज़ आए सांस लेने में जैसे असफंज से सांस लेता है मरीज़, यानी ज़्यादा आसानी से निकाल नहीं सकता, ना अंदर कर सकता है, तो फिर स्पोंजिया दवाई जो है ना 30 के वो काम करेगी। फिर एक है हायोसाइमस। खुश्क खांसी जो है ये रात की खांसी है, दिन को मरीज़ ठीक रहता है। ये लेटने से ज़्यादा होती है, उठकर बैठने से मरीज़ को सुकून मिलता है। ये असाबी खांसी होती है जिसका ताल्लुक रात को लेटने से है। हिस्टेरियाई खांसी भी इसको कहते हैं।
बायोकेमिक में फेरोमफास 6X, ये बच्चों की आम खुश खांसी के लिए फेरोमफास आप दें। और ऐसी खुश खांसी जो ना हटने वाली हो, उसके साथ हाथ पाँव में जलन हो, और ये दुबले पतले, कंधे जो आगे झुका के चलते हैं, ये मजाजी अलामतें भी नोट करनी चाहिए। कमज़ोर बंदा जिसकी छाती छोटी हो, कंधे आगे को झुके हुए हों, वो सल्फ़र का मरीज़ है। तो ऐसे लोगों के लिए सल्फ़र काम करती है। साथ उसके अगर पूछोगे हाथ पाँव में जलन भी होगी। बाज़ लोग सिर को भी जलन महसूस करते हैं। ये एक है दवाई लैक्सिस, ये गले पर दबाव पड़ने से और नींद के बाद ये ज़्यादा होती है। एक है कास्टिकम, ये बड़ी पीने ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली दवाई है। खुश्क खांसी ये ठंडा पानी पीने से रुकती है, गर्म पानी पीने से ज़्यादा होती है, और ठंडा पानी पीने से खांसी को अफाका होता है, और इसके साथ खांसने से मरीज़ का पेशाब निकल जाता है। ऐसी खांसी जिसके खांसने से पेशाब निकल जाए तो वो होती है कास्टिकम। इसके बाद एक खांसी होती है, जितना खांसो और ज़्यादा खांसी आएगी, ज़्यादा खांसने से ज़्यादा खांसी, वो अग्नेशिया की अलामत है। खांसने की हालत हिस्टेरियाई, उसकी हिस्ट्री में रंजो गम मिलेगा, परेशानी मिलेगी। तो ऐसी खांसी जो है वो अग्नेशिया से ठीक होती है। अच्छा, बच्चों की खुश्क खांसी एक तो फेरोमफास बताई थी, दूसरी है कि एक ऐसी खांसी है कि बच्चा सोता है और खांसता रहता है, सोता भी खांसता रहे और जागता भी खांसता रहे। ये ऐसे बच्चे चिड़चिड़े होते हैं और गुस्से वाले होते हैं। ऐसे बच्चों को कैमोमिला दवाई देते हैं। फिर जो कमज़ोर अफराद है, खुश्क खांसी से बहुत ज़्यादा कमज़ोरी पैदा होगी, उसको आप चाइना दें। ऐसे बच्चे जिनके किरम हों पेट में, चनूने, किरमों वाले बच्चे जो नाक मलते रहते हैं हर वक्त, इसकी ये निशानी होती है। पखाने से के साथ चनूने निकलते हैं और नाक को मलते रहते हैं। अगर ऐसा हो बच्चा तो उसके लिए फिर साइना, CINA। एक खांसी होती है सुबह के वक्त ज़्यादा, जो लोग खांसी के मिक्सचर दवाइयाँ, अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाने के बाद चिड़चिड़े हो जाते हैं, या तम्बाकू नोशी करते हैं, या कोई नशा करते हैं, उनके लिए नक्सवामी का दवाई है। अगर खांसते खांसते जिस्म पसीना पसीना हो जाए, देखो ये अलामतें सारी, खांसी एक बहुत बड़ा वसी है मजमून। खांसते खांसते जिनको पसीना आ जाता है उनको मर्क साल ने काम करना है, उनसे बू आएगी और सांस बदबूदार होगा, रात को ज़्यादा होगी खांसी। तो ऐसी हालत में अगर खुश्क खांसी दोपहर के बाद 3 और 4 बजे के दरमियान आती है तो काली कार्ब दवाई है, काली कार्बोनिकम। और अगर खुश्क खांसी हो और तशन्नुज पैदा करे फिर मैगफास। अगर आधी रात के वक़्त खांसी आए, या 12 बजे आए रात के, या 12 बजे दिन के, मरीज़ फिर उठ कर बैठ जाए, उस वक़्त फिर बेचैनी भी हो, सर्दी से तकलीफ़ हो, तो आर्सेनिकम अल्बम है। ये तो थी खुश्क खांसी। अब चंद दवाइयाँ बताता हूँ बलगमी खांसी की। पहली दवाई है एपिकाक। एक खांसते वक़्त अगर मतली हो तो इसकी दवाई एपिकाक है।
अगर मरीज़ कमज़ोर है, बलगम सीने में खटखट करती है और निकल नहीं सकती, निकाल नहीं सकता, मतली भी आती है, और ये एंटीमोनियम टार्ट बलगम निकालने के लिए 3x या 6x आपने देनी है, और अगर मरीज़ मजबूत है तो 30 की ताकत भी आप दे सकते हैं। बहरहाल 6x से ज़्यादा जल्दी बाहर निकलेगी। खरखराहट वाली खांसी होती है, ये दवाई अमूमन नमूनिया के बाद ऐसी अलामतें पैदा हो जाती हैं। ऐसी हालत में देते हैं जब क़ुव्वत हयात जवाब दे रही हो, मरीज़ बहुत कमज़ोर हो, तो उस वक़्त एंटीमोनियम टार्ट ऐसे लगता है कि बलगम नालियों में फंस गई है और वो ना निकालने की वजह से मरीज़ जो है वो मर रहा है। अगली दवाई है सैंगोनेरिया। सैंगोनेरिया जो है नमोनिया और ब्रोंकाइटिस के बाद जो रह जाने वाली प्लोरेसी या नमोनिया के इलाज के बाद जो खांसी रह जाती है वो खुश्क हो या तर हो, ये सेल के पहले दर्जे में, इसके बाद फिर ट्यूबरकुलोसिस शुरू हो जाता है। इसलिए इसको बड़े एहतियात के साथ अलामात देख कर दवाई दें। नमूनिया के बाद खांसी रह जाए, बलगम हो, तो फिर सैंगोनेरिया काम आती है। एक खांसी होती है जिसमें बलगम निकलती है लेकिन उसकी तार बन जाती है, मरीज़ थूकने से भी वो नीचे तक वो तार बन जाती है या लेसदार वो होती है, तो उस वक़्त काली बाई क्रोमी कम उसकी दवाई है, उसे इंशाल्लाह वो फिर सही थूकना शुरू हो जाएगा। डलका मारा है जो भीगने से नमदार मौसम में बलगमी खांसी हो जाए, छाती पर बोझ हो। आगे हाइपर सल्फर है। हाइपर सल्फर में अगर रात को बिस्तर से हाथ निकल जाए तो खांसी शुरू हो जाती है, थोड़ी सी सर्दी लग जाए जिसम के किसी हिस्से को खांसी होती है, मरीज़ सर्दी बहुत महसूस करता है, तो हाइपर सल्फर काम आती है। स्टैनम एक ऐसी दवाई है जो जरासीम कुश है, एंटीबैक्टीरिया, यानी सब्ज रंग का काफ़ी मकदार में बलगम आता है, जिसका जायका भी उसको मीठा मीठा मालूम होता है। मरीज़ बताता है कि जब बलगम मुंह में आती है तो मुझे मीठा लगता है और रंग सब्ज़ है उसका, सफ़ेद नहीं, तो उसकी दवाई है स्टैनम। छाती बहुत कमज़ोर होती है, मरीज़ जो है वो जैसे मदकूक होता है बंदा, जिसको दिक्क हुई होती है, उस जैसा उसने चेहरा बनाया हुआ होता है। ये चंद दुआएं थी, तो इनको आप नोट कर लें और फ़ायदा उठाएं। अल्लाह ताला आपको शिफा दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।